हलो है अबरीवन वेलकम बैक टू मैं चैनल तो कैसे हैं आप सब कमेंट करके जरूर बताइएगा तो आज का मेकप लुक होने वाला है यह सिंपल सा न्यूड मेकप लुक आप इसे फेस्टिवल सीजन लुक भी कह सकते हैं किसी भी फंक्शन में आप इसे वेर कर सकते हैं बहुत अधा इसमें मैंने कुछ नहीं किया है आप इसे ब्राउन स्मोकी आई लुक भी कह सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको अपना फेस वाश करना है उसके बाद मैंने टोनर अपलाई किया है यहां गुड वाइब्स का उसके बाद मैं यहां पर लगा रही हूं सीरम यह रोज हिप सीरम है गुड वाइब्स का काफी अच्छा है उसके बाद अपने फेस क पूर्वाइब दे dificil और कासी का लोकाल करने के लिए actively मॉश्ट लगाए सेंस्क्रिन लोशन और मैं से प्राएमर अप्रायमर जो आपको लगाना ही लगाना है इस्टे आपकी जो पोर्ण है वो सारे बलर्ड हो जाते हैं उसके बाद मैंने यहाँ पे बीबी क्रीम दी है again SQ की बीबी क्रीम है उसके बाद मैं यहाँ लगा रही हूँ आपका concealer यह आपका blue heaven का concealer है अच्छे से आपको हर एक चीज़ को जो है वो blend कर लेना है उसके बाद मैंने यहाँ पे लगाया है compact powder अब मैंने यहाँ पे simple सा brown काजर लिया है और roughly इसको अपनी eyes के उपर आपको draw कर लेना है roughly draw किया है उसके बाद मैंने बिल्कुल brown ही eyeshadow ली है और उसे मैं smudge कर रही हूँ जो आपने भी brown काजर लगाया था उसके साथ मैंने smudge किया है अब मैं बिल्कुल यह light shade ले रही हूँ अपनी skin से एक shade above और इसी मैं build कर रही हूँ अपनी crease के उपर means आपको हर एक चीज़ को smudge करना है कोई भी harsh line नहीं होने जाहिए again मैंने थोड़ा सा brown काजर लगाया है और again मैंने उसको smudge किया है तो यही था एक बिल्कुल आपको बहुत easy होने वाला brown smoky eye look lower lid पे भी मैंने brown काजर लगाया है और उसके बाद मैं अपने lower lid के उपर भी यहाँ पर थोड़ा सा eye shadow लगा रही हूँ same color का जो मैंने उपर लगाया था यहाँ पर मैंने highlighter लिया है inner eyes corner को highlight करने के लिए और आप देखिए कि यह मेरा eye look यहाँ पर complete होता है मैंने यहाँ पर false eyelashes लगाई है और this is the complete look I hope आपको अच्छा लगेगा अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप इसे कभी भी create कर सकते हैं तो मिलती हूँ फिर आपसे एक नई वीडियो में तब तक के लिए take care bye bye